11 केवी विद्युत लाइन की चपेट में आने से राष्ट्रीय पक्षी मोर की मौत। केशोरायपाटन विजयनगर गांव में 11 केवी विद्युत लाइन की चपेट में आने से राष्ट्रीय पक्षी मोर की मौत हो गई। बेरवा बस्ती रामदेव जी मंदिर के पास विद्युत पोल विजयनगर ने 11 केवी ट्रांसफर के पास प्लास्टिक की पाइप लगाने की मांग की। इससे पहले भी कई दुर्घटना घटित हो चुकी है। इस मौके पर ग्रामीण ओमराज बेरवा, बलराम बेरवा, चेतन बेरवा, चंद्रप्रकाश बेरवा, बनवारी बेरवा, रामलाल समस्त ग्रामीण वार्डवासी मौजूद रहे। केशोरायपाटन से सुनील मेघवाल, जनता न्यूज।